हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। ये देख सकते हैं यहाँ पर मैं पालक साग, आलू और बैंगन का सब्ज़ी बना रही हूँ। तो ये देखिए मसाला वसाला सारा सब कुछ हम देकर उबाल लिए हैं। अभी छौंका लगा दिए। कितना मस्त दिख रहा है देखिए। सब मेरा छत ऊपर रोपे हैं पालक साग, बहुत टेस्टी लगेगा।